हैप्पी फेस। अरे भाई ये पूरा खाना मेरा खानदान 1 साल तक खाएगा। और ये पूरा वीडियो में मजे की बात तो ये है कि हम लोग मेहनत करते हैं खाने के लिए और ये लोग खाना खाते हैं खाने के लिए। ऐसे उसको ऐसा कर रहा है कि जैसा लग रहा है कि जमीन खुदाई कर रहा है कोई। और मुझे पूरे वीडियो में सिर्फ एक इंसान के लिए दुख हुआ, वही इन लोगों का दिल। भाई इन लोगों का दिल बोलता कि भाई मुझे छोड़ दे यार। भाई ये सब खाना खाने के बाद ये लोग जिंदा कैसे रहते हैं? हम लोग अगर एक दिन में 2-3-4 मील ले ले तो हम लोग तो गैस से पड़े होते हैं बिस्तर पे, ये लोग कैसे जिंदा है? कंट्रोल